ವಬರಕಾತುಹು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ ನೋಡಿ ಒಂದು ಕೇಸ್ ಡಿಸ್ಬಲ್ಜ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಆಗಿರೋದು ಬಿಫೋರ್ ಆಫ್ಟರ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಇದೆ ರಿಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಎಡೆಡ್ ಮಾಡಿಸಿದ್ದೀರಾ ಹೌದು ಡಾಕ್ಟರ್ ಆಪರೇಷನ್ಗೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು ಒಂದು ಲಾಸ್ಟ್ ಇಲ್ಲಿ ನೋಡುವ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬಂದಿದ್ದರು लास्ट फाइनल अंत इनका पहला रिपोर्ट है 8/12/22 डिस्बल्ज देखो पूरी बाहर आके कंप्रेस कर रही है नर्व को ओके देखो ये भी बल्ज है ये भी बल्ज है ओके ये देखो कितना बाहर आके अगेन फिर आप ये हो गया 22 का फिर आप ट्रीटमेंट कराए थे क्या? नहीं और एक डॉक्टर के साथ जाने में जी दूसरी और एक बार कर लो बोले हाँ। ये पुराना हो गया जी और देखो यहाँ पे देखो पूरा जल्दी आके बाहर आके कितना नर्व को कंप्रेस कर रही है देखो 10/4/23 ओके जल्दी देखो कितना कंप्रेस कर रही है पूरा आके बाहर कंप्रेस कर रही है ये जो पूरी है जल्दी ये पूरी नर्व को कंप्रेस कर चुकी है जी बैठिए अल्लाह के फजलो करम से हमारे पास जब ट्रीटमेंट हुआ तो देखो ये तो ओल्ड एमआरआई हो गया अभी फ्रेश जो भी है बल्ज क्लियर है नर्व को कंप्रेस नहीं कर रही ओके जितना भी है क्लियर है और फिर रिपोर्ट भी नॉर्मल है रिपोर्ट भी नॉर्मल है ओके आपका ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया है तो अभी एक्सपीरियंस आपके कैसे थी यहाँ पे अच्छे एक्सपीरियंस है मेरा जो मैंगलोर से दिखा कोई जी। उम्मीद नहीं था जी ऑपरेशन ही लास्ट चांस था जी तो देख ही करके आया हाँ जी तो थोड़ा टाइम लगा मगर क्लियर क्लियर